चले। हेलो फ्रेंड्स, आज हम मॉर्फी रिचर्ड्स का सेल्वो वाटर हीटर्स का अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये देखिए, ये हमारा मॉर्फी रिचर्ड्स का सेल्वो वाटर हीटर। आप जैसे इसके बॉक्स में देख सकते हैं, मॉर्फी रिचर्ड्स का ब्रांडिंग दिया हुआ है और नेम दिया हुआ है। ये क्या है? सेल्वो का वाटर हीटर है। ये एबीएस बॉडी वाला साल्वो वाटर हीटर। आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या फीचर्स है, क्या क्या इसमें फ्री है, वो सब इसमें मेंशन्ड है बॉक्स में। अब जैसे आप देख सकते हैं कि इसमें सबसे पहले वारंटी के बारे में लिखा हुआ है। देखिए 2 इयर्स यहाँ पे वारंटी लिखा हुआ है, यानी 2 इयर्स वारंटी ऑन प्रोडक्ट। पूरे प्रोडक्ट पे 2 इयर्स वारंटी है। 4 ईयर वारंटी इसके हीटिंग एलिमेंट पे, जो हीटिंग एलिमेंट इसमें यूज़ हो रहा है उस पर 4 ईयर वारंटी है। 7 ईयर वारंटी ऑन वाटर टैंक, जो इसका वाटर टैंक है उसमें 7 ईयर वारंटी है। और इसका मैग्नीशियम, इसमें जो हीटिंग के लिए मैग्नीशियम रॉड यूज़ हो रहा है, जिससे ज़्यादा दिन तक आपका लॉन्जिविटी इसका बढ़ता है। कोई भी वाटर पे आप यूज़ कर सकते हैं। घर पे अगर हार्ड वाटर है तो भी आप इसको यूज़ सकते हैं। पफ, जिसमें जो पफ यूज़ होता है वो एनर्जी पफ सेविंग है, यानी इसमें हम लिक्विड पफ यूज़ करते हैं, वो ज़्यादा चलता है। और आप देख सकते हैं इसमें और फीचर्स क्या है। फ्री ये फीचर्स नहीं, ये इसके साथ मिल रहा है क्या आपको एडिशनल इंस्टॉलेशन फ्री है। फ्री इंस्टॉलेशन पाइप, जो पाइप है बेस्ट क्वालिटी का पाइप जो है वो फ्री है, इस बॉक्स के साथ है। और देखिए कैपेसिटी 10 लीटर्स है और इसका वोल्टेज है 2000 वाट। आप देख सकते हैं, मैं साइड में दिखा देता हूँ, कुछ फीचर्स लिखा हुआ है, क्या क्या लिखा हुआ है। ये वारंटी का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। और ये इसमें क्या क्या है, इसका इस वाटर हीटर का फीचर्स है वो देखिए। इसमें जो टैंक है वो टाइटेनियम कोटेड ग्लास लाइन टैंक है, जिससे क्या फ़ायदा होता है कि ये लॉन्जिविटी इसका ज़्यादा है। ये इसमें जंग नहीं लगेगा, रस्ट प्रूफ रहेगा और लंबा चलेगा, तो आप हैजल फ्री हो सकते हैं। और इसके अलावा इसका जो हीटिंग एलिमेंट है वो सुपीरियर ग्लास एंड हीटिंग एलिमेंट है। इसमें भी रस्ट नहीं लगेगा, इसमें पानी वानी का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई भी पानी यूज़ कर सकते हैं और ये लॉन्जिविटी रहेगा। और इसमें जो पफ यूज़ करते हैं वो हम लिक्विड पफ यूज़ करते हैं। लिक्विड पफ यूज़ करने का क्या फ़ायदा है कि जो टैंक है उसको बाहर के टेम्परेचर से प्रोटेक्ट करने के लिए पफ यूज़ किया जाता है। और ये लिक्विड पफ यूज़ किया जाता है जिससे कि बाहर का टेम्परेचर अंदर के टैंक को हिट ना करे और लंबा समय तक पानी गर्म रहे। और इसमें मिनिमम एक बार आपने पानी गर्म किया तो 8 to 10 आवर्स तक पानी आपका गर्म रहेगा, आप टेंशन फ्री रहेंगे, जिससे आपका बिजली का सेविंग भी होगा। और इसमें जो रॉड है वो मैग्नीशियम अनोड रॉड है, जो अच्छा क्वालिटी का है। और इसमें 8 बार प्रेशर, मतलब आप प्रेशर जो इसमें 8 बार प्रेशर यूज़ किया गया, मतलब ये लॉन्ग हाई रेस बिल्डिंग में भी अगर आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं तो पानी का प्रेशर ज़्यादा नहीं होगा, जो ये 8 बार प्रेशर के थ्रू कंट्रोल होगा। नाउ हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, क्या क्या है इस प्रोडक्ट में। अब मैंने ये बॉक्स खोला। सबसे पहले मुझे दिख रहा है इस बॉक्स में क्या क्या है। सबसे पहले इनले आउटले पाइप है, बहुत अच्छा क्वालिटी का, आप देख सकते हैं। इसके अलावा वारंटी कार्ड और ये एडिशनल सेफ्टी वाल्व पाइप है, जो एडिशनल वाटर होगा वो इस पाइप से निकल जाता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ इसके इंस्टॉलेशन में जिन जिन चीज़ों का यूज़ होता है वो सब इसके साथ फ्री है, देख सकते हैं। नट हुआ, ये लॉक हुआ, ये इसके साथ फ्री है। अब मैं प्रोडक्ट निकाल के आपको दिखाता हूँ कि ये प्रोडक्ट कैसा है। अब देखिए, ये मॉर्फी का सैल्वो वाटर हीटर। अब मैंने इसको रखा, अब मैं इसको खोल रहा हूँ, क्या है सुपर। अब आप इसका लुक देख सकते हैं, ये प्रिज्मेटिक लुक है, देखने में बहुत खूबसूरत है। एबीएस प्लास्टिक का बना हुआ है जो बहुत ड्यूरेबल है, आप देख सकते हैं। अब देखिए इसमें क्या है, ये टेम्परेचर इंडिकेटर दिया हुआ है, जो भी टेम्परेचर आपका जितना वाटर गर्म हो गया वो इंडिकेट करेगा इस थर्मल, इस इंडिकेटर से। और इसके अलावा देखिए ये टेम्परेचर कंट्रोलर है, आपको कितना गर्म पानी चाहिए ये आप अपने से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये हीटिंग होने पे ये रेड हो जाएगा। ये पावर का बटन है। और इसमें जो इसके फीचर्स हैं वो दिया हुआ है। जो पफ था मैंने आपको बताया, एनर्जी सेविंग लिक्विड पफ यूज़ किया हुआ है। मिनिमम 8 to 10 आवर्स पानी गर्म रहेगा। वारंटी दिया हुआ है, 2 इयर्स वारंटी ऑन प्रोडक्ट, 4 ईयर वारंटी ऑन हीटिंग एलिमेंट, 7 ईयर वारंटी ऑन वाटर टैंक। और मैग्नीशियम एनोड रॉड यूज़ किया गया है, सुपीरियर ग्लास लाइन टाइटेनियम कोटेड है, वो जो ज़्यादा दिन तक आपका चलेगा और आपका लॉन्जिविटी ज़्यादा रहेगा। और ये देखने में भी खूबसूरत है, पफ का जो है वो है। अब ये देखिए,
बेस्ट पार्ट 5 स्टार रेटिंग का है, बी रेटिंग इसका 5 स्टार है, यानी आपको पावर सेविंग भी होगा। और आज के डेट में बहुत सारी कंपनियों में 5 स्टार रेटिंग नहीं आता, बट मॉर्फी रिचर्ड्स में आपको 5 स्टार रेटिंग मिलेगा जो पावर सेविंग करेगा। ये 2000 वाट का जो मैंने आपको पहले बताया, आप देखिए चारों तरफ से मैं लुक दिखा रहा हूँ, देखने में क्या खूबसूरत है। ये पाइप क्या है ये आप देख सकते हैं। ये यही है आपका सैल्वो वाटर हीटर फ्रॉम मॉर्फी रिचर्ड। थैंक यू।